हेलो गाइस, तो आज मैं लेकर के आया हूँ इसका डिटेल साउंड टेस्ट। पर उससे पहले गाइस एक करेक्शन जो है यहाँ पे मैं करना चाहूँगा, जो कि मैंने जानबूझ के बोला था, लेकिन आप में से बहुत सारे लोग जो है नहीं समझ पाए थे। तो गाइस इसमें जो पावर कैपेसिटर या फिर स्मूथिंग के लिए जो कैपेसिटर यूज़ किया गया है ये 15,000 यूएफ का है, लेकिन मैंने 1500 कहा था, तो मुझे लगा था कि आप लोग समझ जाओगे, लेकिन कुछ लोग जो है कंफ्यूज है। तो गाइस ये 15,000 यूएफ 63 वोल्ट के कैपेसिटर है। इसका एक वीडियो पहले ही मैंने दे रखा था जिस दिन ये मेरे पास आया था। तो आज इसका जो है डिटेल में साउंड टेस्ट आपको मैं देने वाला हूँ। तो गाइस अगर मैं थोड़ा बहुत बोट की मैं क्वालिटी की बात करूँ तो गाइस बोट की क्वालिटी जो कंपोनेंट का यूज़ हुआ है उनकी क्वालिटी सब जो है गाइस एक नंबर आपको मिलता है। और बोट जो है गाइस काफ़ी मतलब एकदम प्रोफेशनल लुक है इसका, देख सकते हो। और ये जो इसका हीटसिंक है ये ब्लैक एनोडाइज्ड है, तो ये जो है गाइस पूरा एक ब्लैक एडिशन बन जाता है। तो चलिए गाइस हेडफोन लगा लीजिए, करते हैं इसका साउंड टेस्ट। तो गाइस यहाँ पे मैंने पूरा कनेक्शन कर लिया है और ब्लूटूथ पैनल पे भी जो है लाइट आ चुका है, देख सकते हो ये। तो गाइस इसका जैक खराब हो चुका है, तो ये लगा दिया हमने, तो आ चुका है गाइस। अभी कनेक्ट करते हैं। और गाइस ब्लूटूथ पैनल में ही जो है हाई और लो मिल जाता है कम ज़्यादा करने के लिए, तो वहाँ से ही मैं आपको करके दिखाऊंगा, ठीक। तो गाइस आप ये सुन सकते हो, इसका जो वोकल्स है बिल्कुल क्लियर सुनाई देता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो गाइस आप सुन सकते हो इसके वोकल्स एकदम मतलब परफेक्ट वोकल आप जो है बोल सकते हो। अभी मैं गाइस आपको बेस टेबल एडजस्ट करके दिखाता हूँ, लेकिन एडजस्ट करने में टाइम लगेगा गाइस, इसीलिए कोई नॉन कॉपीराइट सॉन्ग में पहले ढूंढ लेता हूँ बढ़िया सा। Welcome to sound check. Checking bass. जो है गाइस मैं आपको बेस ट्रेबल कम ज़्यादा करके दिखाता हूँ। Initiating sound check. The sound to a sub.
तो गाइस ये था इसका ओवरऑल साउंड टेस्ट। अभी इस साउंड टेस्ट को ही अगर आपको मतलब जो भी सॉन्ग मैंने प्ले किया यहाँ पे उन सॉन्ग्स को अगर आपको पूरा सुनना है तो इंस्टा पे जाके सुन सकते हो। तो गाइस मैंने जितने भी आते हैं इंस्ट्रूमेंट हो गया, वोकल हो गया, लो मिड हो गया, हाई मिड हो गया, हाई लो हो गया, जितने भी फ्रीक्वेंसी के म्यूज़िक होते हैं, जितने भी फ्रीक्वेंसी होती है, सब कुछ चला लिया है। तो मुझे नहीं लगता है कि क्वालिटी को लेकर के अभी भी आपके अंदर कोई डाउट मतलब कन्फ्यूजन होना चाहिए। मैंने जो है पूरा आपका सारा कन्फ्यूजन क्लियर कर दिया कि इसका जो साउंड क्वालिटी है वो किस लेवल का है। अगर अभी भी कुछ लोगों को कन्फ्यूजन है कि साउंड क्वालिटी कैसा है तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकता। इतना डिटेल में बताने के बाद भी अगर मतलब इतना डिटेल में साउंड टेस्ट करने के बाद भी अगर आपको समझ नहीं आता है तो फिर मैं तो भैया कोई भी कुछ नहीं कर सकता आप लोगों के लिए। इसीलिए जो है गाइस मैंने सारा कॉपीराइटेड सॉन्ग प्ले किया ताकि आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना रहे कि बोर्ड लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो अगर मैं अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस यानी कि मैं अगर पर्सनल पसंद की बात करूं तो मुझे ये इसका साउंड क्वालिटी, बोर्ड की क्वालिटी, जो इसमें मटेरियल यूज़ किया गया है, कंपोनेंट्स बढ़िया लगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। तो गाइस ये था इसका फुल डिटेल में साउंड टेस्ट का वीडियो। कैसा लगा आप लोगों को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अगर आपको ये वाला बोर्ड परचेस करना है आपको मतलब इनका व्हाट्सएप नंबर आपको दिए दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में। तो और अगर मेरा नाम लेते हो या मेरे चैनल का नाम लेते हो तो आपको 10% का जो है तुरंत ही डिस्काउंट मिल जाएगा। और गाइस अगर आपको इसके साथ इसका परफॉर्मेंस देखना है, ये है गाइस सबवूफर 12 इंची 250-300 वाट तक जो है ये निकाल लेता है। तो अगर आपको इसके साथ देखना है कि ये वाला बोर्ड जो है इसको कैसा बजाता है, कैसा परफॉर्मेंस निकलता है सबवूफर के साथ, तो गाइस अगर आपको ये वाला सबवूफर परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में बाइंग लिंक दे दूंगा डिवाइन ऑडियो का, और इसका पूरा डिटेल में वीडियो है चैनल पे, जाके देख सकते हो। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया और तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।